बैक टू माई चैनल राजपूत कपिल बानी। सो कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के सामने फिर हूँ एक अच्छी सी डिलीशियस सी रेसिपी लेकर, जो कि दिखने में कुछ इस टाइप का है। अगर आपको शाम को कुछ नाश्ता स्पाइसी से करने का मन करे, बहुत थोड़ी सी चीज़ों से थोड़े कम समय में कुछ अच्छा कैसे बनाएं, मैं आपको बताऊंगी। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप लोग प्लीज़ ट्राई करना शाम के टाइम में। शाम का नाश्ता है ये चाय के साथ। तो चलिए मैं आप लोग को बताती हूँ कि कैसे बनाते हैं इसको, और मुझे बहुत पसंद है स्पेशली। तो चलिए वीडियो को देखते हैं, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, ताकि मैं आप लोगों के साथ ऐसी रेसिपी शेयर करती रहूँ। जैसा तो क्या बनाएं, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये मैंने लिया है पोहा। ये पोहा है थोड़ा सा, ये थोड़े से ग्राउंडनट्स, मूंगफली, ये थोड़े से प्याज लिए, जिसको मैंने पतले से में कट कर लिए हैं, और ये एक लाल वाली मिर्ची ली है मैंने। लाल वाली मिर्ची से टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आप चाहते हो हरी मिर्च लेना तो हरी मिर्च ले सकते हो, बट मुझे स्पेशली रेड चिली बहुत पसंद है, तो इसलिए मैंने लिया है। तो ये थोड़ी सी चीज़ों से एक स्पाइसी चटपटा शाम का नाश्ता कैसे तैयार होता है, चलिए देखते हैं। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल डाल दिया। मैंने गर्म हो गया सरसों का तेल, जिसमें लाल वाली मिर्ची में ऐड कर, ये हल्का सा फ्राई हो जाए अच्छे से। उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो मैंने प्याज फ्राई करके रखा था उसे, पतले स्लाइसेस में। इससे खुशबू आ जाती है। रेड चिली मिर्च जो रेड चिली जो है, जब वो हो जाती है खुशबू आती है अच्छी से। अब इसमें पोहा जो है ना वो खिला खिला सा हो जाता है। मैं आपको दिखाऊंगी कैसे। देखिएगा आप कैसे फ्राई हो जाएगा, और बहुत ही टेस्टी बनती है। वो मुझे बहुत पसंद है, स्पेशली बहुत ज़्यादा। शाम के टाइम में आपको चाय के साथ बना सकते हो, बहुत अच्छा लगता है। मेरे घर में ऑलमोस्ट सबको बहुत पसंद है ये ना फूट रहा है चूड़ा, देखो खिल रहा है, वो खिला खिला सा हो जाएगा। ये देखो ये रेडी है। सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ना ही ये टाइम कंज्यूमिंग है, और ना ही इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं। ये देखिए, अब इस स्टेज पे हम ये अच्छे से बिल्कुल फ्राई हो गया। इसमें नमक ऐड कर देंगे थोड़ा सा,
जितना आपने पोहा लिया उसके हिसाब से आप इसका नमक ऐड कर देंगे। इसमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स यूज़ भी नहीं हुआ, आप लोग देख सकते हैं। सिर्फ पोहा लिया, मूंगफली और छोटा सा एक प्याज, वो पोहे के हिसाब से होगा। एक्चुअली मैंने थोड़ा सा पोहा लिया था, इसलिए मैंने प्याज कम लिया है। आप लोग अगर ज़्यादा फ्राई कर रहे हो तो प्लीज़ आप लोग प्याज उसके अकॉर्डिंग लेना, और ट्राई जरूर करना इसको शाम के नाश्ते के साथ चाय के साथ। आपके घर वालों को बहुत पसंद आएगा। अब ये तैयार हो गया है, आप लोग देखो, ये ना पोहा देखो कैसे खिला खिला सा है, बहुत डिलीशियस, बहुत टेस्टी लगेगा। अब इस स्टेज पे हम इसमें जो मूंगफली फ्राई करके रखा है, तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने उसी कढ़ाई में मैंने पोहा निकाले फ्राई करके, और तेल नहीं डाला मैंने क्योंकि ज़्यादा ऑयली हो जाता, इस वजह से उसी कढ़ाई में मैंने मूंगफली को फ्राई कर लिया। देखिए फ्राई हो गया। अब हम उसको उसमें फ्रेंड्स कैसी लगी आपको ये मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर माय चैनल। ओके, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।